रात का 10 लाख? क्या हो गया माही? अरे वो कुछ नहीं, देखो ना अभी तक सिग्नल नहीं खुल रहा है। हम लोग कब जाएंगे शॉपिंग पे? वो खुल जाएगा, रुको थोड़ा सा। पीछे रुक जाओ। क्या हो गया माही? अरे वो अचानक से ना मेरे पेट में बहुत दर्द कर रहा है। मैं एक काम करती हूँ, मैं यहाँ से घर चली जाती हूँ। बेटा मैं हनुमान हूँ जो इस वीडियो को सब्सक्राइब करेगा, उसका भय, संकट और रोग सब नष्ट हो जाएगा।